natural phenomena. It's a chapter from class 8. In today's class, we shall be studying about one of the natural phenomena, that is earthquake. Earthquakes. What are earthquakes? So, ये दूसरा natural disaster है. There are so many phenomena that can cause large destruction. But the weather department can predict its occurrence and can warn before, like we discussed in lightning, कि भाई weather departments को इसके बारे में idea हो जाता है, भी तूफान आने वाला है, तो लोगों को पहले से warning दे दी जाती है, थोड़ा वो सतर्क हो जाते हैं. But there are certain natural phenomena like earthquakes which cannot be detected prior and we do not know about their occurrence. लेकिन कुछ ऐसे नेचुरल डिजास्टर्स हैं जिनके बारे में पहले से भविष्यवाणी करना बड़ा मुश्किल है. जैसे अर्थक्वेक के बारे में पहले से भविष्यवाणी करना बड़ा मुश्किल है. और ये क्यों होते हैं इसके बारे में अभी भी हम मतलब ये नहीं कह सकते कि 100% हमें हमारी इंफॉर्मेशन कंप्लीट है. वी आर ट्राइंग टू फाइंड आउट द रीजंस बट स्टिल वी आर स्टडिंग ऑन दैट एंड वी कांट से दैट वी आर 100% श्योर अबाउट ऑल द थिंग्स. अर्थक्वेक्स is defined as a sudden shaking or trembling of the earth which lasts for short periods of time. It is caused by disturbance deep inside the earth's crust. यानी कि जमीन की सतह के नीचे की माना जाता है कि कुछ disturbance हो रही है और जिस time earthquake है तो उस time झटके आ रहे होते हैं. मतलब पूरी धरती कांप रही होती है, ऐसा लगता है जैसे कांप रही है. थोड़े time के लिए होता है but उस धरती के कांपने में ही इतना धरती में प्रलय मच जाता है, चीजें टूट जाती हैं, धरती फट जाती है और बिल्डिंगें गिरनी शुरू हो जाती हैं. अर्थक्वेक कैन कॉज लॉट ऑफ डैमेज टू बिल्डिंग्स, पीपल एटसेट्रा. सो नाउ लेट्स स्टडी व्हाट आर द कॉजेस ऑफ अर्थक्वेक. नाउ लेट अस ट्राई टू अंडरस्टैंड हाउ अर्थक्वेक्स अकर. In this particular picture, you need to understand few important terms. One is epicenter. What is epicenter? So the epicenter is the point directly above the focus of an earthquake on the earth's surface. So this one is the epicenter. But did the earthquake started from here? No. Earthquake started below the earth over here. So this is called as a focus, and the point which is on the top of it on the earth's surface, that's called as the epicenter. And epicenter is that portion of the earth's surface where the impact of earthquake is maximum, because this is the shortest distance between the focus and the epicenter. And if you consider other places, they will be comparatively at a longer distance from the focus. So impact over here in this areas or this areas of earthquake will be comparatively lesser. So the epicenter will have the maximum destruction. So a more clear picture, so that you can understand. What is more clear in this picture is that the waves are being shown in it. So focus, again, it is below the earth's surface. An epicenter is a point which is on the top of the focus. So focus is the portion where the actually the earthquake has started taking place, the main cause. And as it is the shortest distance, because it is on the top of this, so earthquake, these are the disturbances which in concentric circles it is being shown. So as they are going to move, they are going to become weaker. So, and that is the reason that epicenter, as the distance is lesser, will have more impact of earthquake. But whereas we go in this direction, as the energy travels, it becomes weaker. So the impact of earthquake will be lesser in these areas. Now, one more term that you need to remember is what type of faults is shown by each picture.
Sir, what is faults? Faults are the portion where the chances of earthquakes is maximum. So, in first picture, it is the normal. It goes below, reverse, as though this particular land is going above this land. This was transverse. कि आगे पीछे जा रहे हैं इसमें ये दो लैंड ये नॉर्मल पे ही है और वन इज गोइंग बिलो इसमें ये नॉर्मल पे ही था दिस पोर्शन इज गोइंग ऑन द अपर पोर्शन दिस इज कि ये ऊपर नीचे नहीं जा रहे साइड में जा रहे ट्रांसवर्स सो जो क्रस्ट है दैट मे मूव इन एनी ऑफ द वे और एनी ऑफ द थ्री वेज दैट इज शोन सो The earthquake occurs because of the disturbance taking place in mantle because the surface, the top portion is called as the earth crust. Below the earth crust, it's the mantle. So the disturbance in the mantle layer is the main cause of earthquake. And the crust, it's not a continuous piece of land. So it's in pieces. And due to the movement of mantle, the upper crust has slight movements, and these movements may be in any direction. It may be in the form of normal, it may be reverse, it may be transverse. So these movements will cause jerk. That is the main cause of the earthquakes. Earthquakes, pictures, whenever we look at pictures of earthquake, it's really very sad to look at these pictures. The homes, they collapse, the people, they become homeless, many people, they die. Everything which is being constructed goes waste, lot of loss of money. Here also you can see that how the entire structures have collapsed. What causes earthquakes? Now, what are the reason of earthquakes? There are three layers of earth in the earth. So, outermost layer is the crust, there is the mantle, and the inner is the core. The outermost layer of the earth is not one piece, and it is a fragmented, and each fragment is called as a plate. Or you can say earth plate. बाहरी पोर्शन है अर्थ का वो एक टुकड़ा नहीं है बाकी काफी सारे टुकड़ों से मिलकर बना हुआ है अर्थ का जिनको हम प्लेट्स कहते हैं या फिर हम अर्थ प्लेट्स कहते हैं सो दीज प्लेट्स आर इन कंटिन्यूअल मोशन मीन्स दे प्लेट्स आर नॉट स्टैटिक वो रुकी हुई नहीं है मूवमेंट में हल्की हल्की सी मूवमेंट व्हेन दीज प्लेट्स कोलाइड विद वन अनदर Then a plate goes under the another plate due to the collision, and this thereby causes disturbance in the earth crust. Due to this disturbance, the earth occurs, earthquakes occur, and that is the tremors takes place. So, ये plates जो हैं वो static नहीं हैं, रुकी नहीं हुई हैं. इनमें movement होती रहती है. तो वो movement जब भी होगी और ये plates आपस में touch करेंगी, तो वो और उनके बीच में कोलिजन हो रहा है कोलिजन मीन्स टक्कर हो रही है तो वो टक्कर किसी भी तरह की हो सकती है कि हो सकता है कि जैसे मैंने पीछे वाली स्लाइड में आपको दिखाया था कि नॉर्मल था ट्रांसवर्स था और रिवर्स था तो वो तीन अलग अलग पोजीशंस थी कि भाई एक लैंड थोड़ा ऊपर को हो गया एक नीचे हो गया या उसका रिवर्स हो गया या वो आगे पीछे हो गए सो ये तरह के मूवमेंट्स जो है वो दैट कॉजेस द ट्रेमर्स There are certain other causes of earthquake that are as follows. कि और भी कई कारण हैं earthquake होने के. One, volcanic eruptions. Two, heating of meteors on the earth. Three, underground nuclear explosions. कि भाई volcano eruptions से पहले कितने volcanoes जब lava जमीन से बाहर निकलता है तो बहुत सारी हलचल होती है जो उसकी वजह से भी earth की crust में हलचल हो सकती है.
हीटिंग ऑफ मेटियोर्स की बाहर से कोई उल्कापिंड जो है वो कोई हेवनली बॉडी जो है एटमॉस्फेयर में एंटर करे और अर्थ के सरफेस पे टच करे, दैट आल्सो गोइंग टू कॉज अर्थक्वेक्स. तीसरा हो सकता है कि अंडरग्राउंड न्यूक्लियर एक्सप्लोजन हो, कि न्यूक्लियर बॉम्ब्स को चेक किया जाता है तो वो जमीन के नीचे डीप नीचे उनका एक्सप्लोजन करवाया जाता है तो उससे भी धरती कांप जाती है. एज यू नो दैट द अर्थक्वेक्स अकर ड्यू टू द कोलिजन ऑफ प्लेट्स, देयरफॉर द बाउंड्रीज ऑफ द प्लेट्स आर वीक जोन्स वेयर द अर्थक्वेक इज लाइकली टू अकर. The weak zones are called as the seismic zones or the fault zones, and these areas are more prone to earthquakes. तो जैसे हमने earth crust की बात की थी कि earth crust is not one piece of land, rather it's not continuous. तो बहुत सारी टुकड़ों से जुड़कर बनी हुई earth की crust. तो उन plates के movement की वजह से collision वगैरह होता है. तो जहाँ कहीं भी इन earth की plates बाउंड्रीज हैं जहाँ एक प्लेट दूसरी प्लेट से जुड़ रही है, क्योंकि प्लेट्स कोई बहुत छोटी छोटी प्लेट्स भी नहीं है, अर्थ हमारी ह्यूज है तो प्लेट्स भी ह्यूज ही है. तो जिस जगहों से ये प्लेट्स ज्वाइन कर रही हैं उन एरियाज को वीक जोन्स कहा जाता है. वीक जोन्स क्यों कहा जा रहा है, क्योंकि जो भी हलचल होनी है वो मैक्सिमम उन प्लेट्स के ज्वाइंट पे ही होनी है. दूसरी जगहों पर भी पॉसिबिलिटी है बट जॉइंट्स पे तो सबसे ज्यादा पॉसिबिलिटी है. तो उनको वीक जोन्स कहा जाता है, सिस्मिक जोन्स कहा जाता है, फॉल्ट जोन्स कहा जाता है, एंड दे आर मोर प्रोन टू अर्थक्वेक्स. नाउ दिस इज अ पिक्चर व्हिच इज शोइंग द कॉजेज ऑफ अर्थक्वेक्स. फॉर द फर्स्ट पिक्चर शोज वोल्केनिक इरप्शंस, सेकंड अ मेटियोर इज हिटिंग द planet, and the third is a nuclear explosion. So these are the three other reasons other than collision between the earth plates ke alawa jo teen karan ho sakte hain, un teeno karan ki pictures dikhayenge. The place of seismic zones in India are as follows, ki kaun se aise weak zones hain, kaun se aise seismic zones hain. कश्मीर, वेस्टर्न एंड सेंट्रल हिमालयस, द होल नॉर्थ ईस्ट, द ग्रेट रन ऑफ कच्छ एंड डिस्ट्रिक्ट ऑफ गुजरात, एंड सम एरियाज ऑफ साउथ इंडिया. विद द हेल्प ऑफ मैप आल्सो इट इज बीइंग शोन कि कहां पर सबसे ज्यादा पॉसिबिलिटीज है. तो जब जहां पर सबसे ज्यादा पॉसिबिलिटीज है उनको अलग तरह के कलर से शो किया गया है. जैसे जहां पर सबसे ज्यादा रिस्क है उनको रेड कलर से शो किया गया है. फिर उसके बाद जहां उसके बाद रिस्क है वहां पर थोड़ा ब्राउन कलर से शो किया है. फिर उससे कम रिस्क है उसको येलो से शो किया है. जहां पे सबसे कम रिस्क है वहां ब्लू कलर से शो किया गया. तो अगर हम अपने आप को देखना चाहें कि हमारा जो स्टेट है तो हम लोग बिल्कुल फ्री जोन से में तो नहीं आते, ब्लू में तो नहीं आ रहे हम लोग, तो येलो और ब्राउन से में ही आ रहे. तो हरियाणा वाला एरिया हम लोग ये नहीं कह सकते कि बहुत फ्री एरिया है हमारा. But in these cases you can't help it out. The only options is that you need to take care of your house constructions and such things. We'll be discussing in future further. ये world level का map है, आप देख सकते हो कि जहाँ black lines हैं वहाँ पर risk ज़्यादा है. तो ये world map में भी दिखा. Now we have to discuss about the scale that can actually make us familiar with the strength of earthquake, that how strong the earthquake will be. So the scale that is used is Richter scale. This is the picture of Richter scale, which shows these lines, and from the mean position, ye zyada jitni zyada dur dur ye lines hain, that shows this more strong earthquakes. So जितना ज्यादा दूर दूर होंगे उतना ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग अर्थक्वेक यानी कि आया होगा.
तो ये नीडल ऐसे मोमेंट शो करती है। अब इसको अगर हम एक स्केल के फॉर्म में, एक टैबुलर फॉर्म में पढ़ें तो ऐसे है, रिक्टर स्केल अगर 0 से 2 है, नॉट फेल्ट बाय द पीपल, कि लोगों को पता भी नहीं चलता। 2 से 3 है तो felt little by people, इसके थोड़ा बहुत लोगों को पता चलता है, थोड़ों को पता भी नहीं चलता। 3 to 4 ceiling light swing, यानी कि अगर जो लाइटें किसी से लटकी हुई हैं छतों पर तो वो swing करना झूलना शुरू हो जाती है। 4 to 5 wall cracks, कि दीवारों में crack आना शुरू हो जाता है। 5 to 6 फर्नीचर मूव्स, कि फर्नीचर, घर का फर्नीचर इधर से उधर मूव करना शुरू हो जाता है। 6 to 7 सम बिल्डिंग कोलैप्स, कुछ बिल्डिंग्स कोलैप्स कर जाएंगे। 7 to 8 मेनी बिल्डिंग्स कोलैप्स, बहुत सारी बिल्डिंग्स कोलैप्स करेंगे। 8 या उससे ऊपर टोटल डिस्ट्रक्शन ऑफ बिल्डिंग्स ब्रिजेस एंड रूट्स, कि पूरी तरह से तबाही हो जाएगी इधर 8 yards से ऊपर का। तो तुम समझ लो कि 8 yards से ऊपर तो प्रलय समझ लो। Richter scale is a scale that helps in measuring the strength of the earthquake. The tremors produce waves on the surface of earth. These waves are called as seismic waves. These waves are recorded by an instrument called a seismograph. This instrument is simply a vibrating rod or a pendulum which starts vibrating when tremors occurs. Those instruments use kiye jaate hain in seismic waves ko record karne ke liye ki kitni zyada strong thi, unko seismograph kaha jata hai. Aur is instrument mein ek vibrating rod hoti hai या एक पेंडुलम होता है जो कि वाइब्रेट करना शुरू हो जाता है ट्रेमर्स के साथ ही, और हम उसको रिकॉर्ड करते हैं। कि जैसे मैं यहाँ तुम्हें बताई थी कि जितनी ज्यादा दूर दूर ये लाइन्स जाएंगी यानी कि उतना ही ज्यादा खतरनाक, या फिर और यह लाइन थोड़ी थोड़ी है तो फिर झटके भी हल्के हल्के। सिस्मोग्राफ्स हैज अ पेन which is attached to the vibrating system. The pen records the waves on the paper which moves under it. By studying these waves, scientists can construct a complete map of earthquake. This can also estimate the power to cause destruction. कि भाई इससे अंदाजा हो जाता है। अब जैसे ये एक सिस्मोग्राफ है, तो इस सिस्मोग्राफ में ये देखिए ये पेन अटैच्ड है एक हेवी वेट स्ट्रक्चर के साथ, और ये पेपर है जो कि ड्रम पर कवर्ड है। तो ये जो पेन है ये जब झटके आने शुरू होंगे तो ऐसे ऐसे हिलना शुरू हो जाए, तो उससे कितनी दूर दूर तक ये पेन जा रहा है, क्योंकि जितने ज़्यादा झटके होंगे उतना ही ज़्यादा दूर दूर तक वो पेन जाएगा। तो ये एक प्लेटफॉर्म पर रखा होता है इस तरह से, जो कि हॉरिजॉन्टल, क्योंकि अर्थ जब मूव करेगी तो वह ऐसे ऐसे मूव करेगी, अर्थ ऐसे ऐसे मूव नहीं करेगी, ऐसे ऐसे मूव करेगी। ऐसे ऐसे मूव करने से पेन भी ऐसे ऐसे मूव करेगा, और जो इस पे प्लेन पेपर के ऊपर रीडिंग्स आएंगे उससे जो साइंटिस्ट है वो अंदाजा लगा पाएंगे कि वो कितना स्ट्रॉन्ग अर्थक्वेक था। प्रोटेक्शन अगेंस्ट अर्थक्वेक, here are the instructions that we need to follow in seismic zones. All the buildings in this zone is designed in such a way that they can withstand tremors. ki buildings aisi banayi jaye jo ki earthquake ke jhatkon ko bardasht kar sake. seismic resistance, vibration control, base isolation, to sab mein तरीके अलग अलग तरीके के कुछ बिल्डिंग्स में चेंजेस किए जाते हैं। सिस्मिक रेजिस्टेंस में इस तरह के झटकों को बर्दाश्त कर लेंगे, या फिर इस तरह के डायगोनल स्ट्रक्चर्स बनाए जाएंगे वो बिल्डिंग के अंदर, या फिर इस तरह से
कुछ स्प्रिंग जैसी स्ट्रक्चर्स लगाई जाएंगी सो दैट कि जब बॉडी शेक हो तो उसको बिल्डिंग को भी फ्रीडम मिले मूव करने की, तो जिससे कि वो टूटेगी नहीं. We should consult qualified architect and engineers. किस चीज के लिए घर बनाते हैं कि वो अर्थक्वेक से बचा रहेगा टूटे नहीं. They will be helpful for us as they are more aware of the building structures and they can make a building which is very strong. Second, in these zones, we should use mud and timber. As it is better than using heavy construction material. दूसरा कि मान लो आप पक्का घर इतना आर्किटेक्ट से पूछ के और इंजीनियर से पूछ के, क्योंकि महंगा तो बनेगा ही फिर वो, तो अगर वो नहीं अफोर्ड कर सकते तो मड और टिम्बर यानी कि मिट्टी के घर बना लिए जाए, क्योंकि अगर वो कलैप्स भी कर गए तो नुकसान कम होगा. यानी कि अब एक पक्का घर है, अगर वो कलैप्स कर जाता है तो उसके नीचे अगर कोई दब गया तो उसको चोट भी ज्यादा आएंगी, मर भी होने के चांसेस भी ज्यादा हो जाते हैं. जबकि कच्ची मिट्टी से बने हुए घरों में कलैप्स भी कर जाते हैं तो चोट लगने के मरने के चांसेस कम हो जाते हैं. वी शुड फिक्स कबोर्ड्स एज इट इज बेटर टू फिक्स कबोर्ड्स एंड शेल्व्स इनटू द वॉल्स. कि हम जो कबोर्ड्स वगैरह अलमारियाँ वगैरह हैं वो फिक्स्ड वाली बनाए कि अलमारियों में लगी हुई हैं, वो ना हो कि हम खरीदी हुई है, क्योंकि वो कलैप्स कर जाती हैं, गिर जाती हैं, किसी के ऊपर गिर सकती हैं और नुकसान हो सकता है. और जो दीवार में ही लगी हुई है, दीवार में ही कंस्ट्रक्शन करवाई है, उनके गिरने के चांसेस कम होंगे. वी शुड बी वेरी केयरफुल वाइल हैंगिंग क्लॉक फोटो फ्रेम्स. कि हम कोई दीवार घड़ी या फोटो फ्रेम्स वगैरह दीवारों पर हैंग करें तो ये चीज़ें अवॉइड करनी चाहिए ऐसे एरियाज में जहाँ अर्थक्वेक ज़्यादा आते हैं, क्योंकि फिर ये चीज़ें दीवारों से गिरेंगी, किसी के सिर पे गिर जाए, कहीं गिर जाए, चोट आ जाएगी. ऑल बिल्डिंग शुड हैव फायर फाइटिंग इक्विपमेंट्स एज ड्यू टू ट्रेमर्स द फायर में टेक प्लेस. कि फायर फाइटिंग सिस्टम बड़ा अच्छा होना चाहिए अर्थक्वेक प्रोन एरियाज में, क्योंकि जब अर्थक्वेक्स आते हैं तो कई बार शॉर्ट सर्किटिंग की वजह से आग भी लग जाती है, तो वो कंडीशन को और ज्यादा खराब कर देती है. The precautions which are necessary to take if we are at home, we should take shelter under a big size table and stay there till the shaking doesn't stop. We should stay away from the tall trees and heavy objects so that they don't fall on us. We should not wake up if we are in a sleeping position, we are sleeping on a bed or and the earthquake comes, so we need to remain on the bed and don't need to get up from there. We should protect our head with pillow. If we are in a sleeping position and we are still in the bed, we need to cover our head with a pillow, because head is a part of the body which if get damaged then causes a serious problem. The precaution which are necessary to take if we are outside home are as follows. We should firstly need to find a clear spot away from building, trees and overhead power lines drop to the ground. तो हमें एक साफ सुथरी जगह ढूंढने की जरूरत है. तो वो कैसी जगह होनी चाहिए? खुला मैदान हो तो बहुत अच्छी बात है. आसपास बिल्डिंग्स बिल्कुल ना हो, बड़े पेड़ ना हो आसपास, वो हम पे गिर सकते हैं. हमारे ऊपर से कोई बहुत बड़ी पावर लाइन ना जा रही हो. जमीन पर अगर लेट ही सकते हो बहुत अच्छी बात है, खुले मैदान में स्पेशली, क्योंकि आसपास कोई बड़ी चीज नहीं होगी, गिरने का डर नहीं होगा किसी का. इफ यू आर इन अ कार और अ बस वाइल अर्थक्वेक, यू शुड नॉट कम आउट. अपने कार से बाहर ना आए एट दैट टाइम. यू नीड टू आस्क द ड्राइवर टू ड्राइव स्लोली टू अ क्लियर स्पॉट. क्लियर स्पॉट बार बार पता क्या, खुला मैदान, बिल्कुल खुला मैदान जिसके आसपास कोई घर घूर बिल्डिंग कोई खंभे खुंभे कुछ ना हो. We should not come out till the tremor stops. हमें अपनी गाड़ी से तब तक बाहर नहीं आना है जब तक कि अर्थक्वेक के झटके बंद. देखिए पहला प्रिकॉशन कि किसी पे टेबल के नीचे जाकर इस तरह से लेट जाना और अपने सिर को हाथों से कवर करना, क्योंकि हमारा सिर बहुत डेलिकेट पार्ट है, उस पर अगर ज्यादा चोट आ जाती है
तो समस्या ज्यादा बन जाती। नेक्स्ट इज ड्रॉप कवर एंड होल्ड, कि झुक जाइए किसी चीज टेबल बारी टेबल वगैरह के नीचे अंदर, अपने बॉडी को कवर कर लीजिए। और होल्ड ऑन मीन्स वहीं रहिए जब तक कि झटके बंद नहीं हो जाते। लॉक कवर होल्ड ऑन, कि अगर आप फिजिकली हैंडीकैप हो तो आप अपनी गाड़ी अपनी व्हील चेयर को लॉक कर दीजिए, जिससे कि वो इधर उधर झटकों की वजह, क्योंकि व्हील चेयर पे हो तो उसमें पहिए हैं और अर्थ में जैसे झटके लग रहे हैं तो उनकी व्हील चेयर कभी कहीं जाएगी कभी कहीं जाएगी, तो इसलिए आप अपनी व्हील चेयर पे अगर है तो उसको लॉक कर दें, सो दैट कि आपकी व्हील चेयर इधर उधर ना घूमे। फिर कवर करें, अपने सिर को किसी चीज से कवर करने की कोशिश करें अगर आसपास कोई चीज है, और होल्ड ऑन मीन्स वहीं रुके रहें जहाँ कहीं भी आप हो। डोंट पैनिक, बहुत ज्यादा घबरा ना जाए, क्योंकि बहुत ज्यादा घबरा जाएंगे, सूझबूझ से काम नहीं लेंगे तो हो सकता है आप अपने आप को और ज्यादा समस्या में डालें। ड्रॉप कवर एंड होल्ड ऑन ये हम कर चुके हैं। फाइंडिंग अ वे आउट, देखें कि कौन सा ऐसा रास्ता हो सकता है जहां आप सेफली बाहर आ सकते हो। अगर आप घर से बाहर आ सकते हो, खुले मैदान की तरफ आ सकते हो, तो बहुत अच्छी बात है। कीप डिस्टेंस फ्रॉम बिल्डिंग्स, बिल्डिंग से दूर रहना है अपने बाहर निकल के। गो टू असेंबली पॉइंट, ऐसी जगह पर पहुंचे जहां सब इकट्ठे हो रहे हो, क्योंकि आपका अगर दिमाग काम नहीं कर रहा है दूसरा आपको गाइड कर सकता है, ठीक है। क्योंकि कई बार पैनिक में हम कई बार समस्या का समाधान करने के बजाय समस्या को बढ़ा लेते हैं, तो ठंडे दिमाग से फटाफट सोचना है, क्विक रहना है, बट ठंडे दिमाग से सोचना है कि क्या करना है, किस तरफ से बाहर निकलना है, या अगर घर में ही रहना है कोई सेफ जगह है, कमरों के कॉर्नर्स में सेफ है। If an earthquake hits while you are driving, halt immediately, but be inside the vehicle. गाड़ी के अंदर ही रहने की कोशिश करें, अगर पॉसिबल है तो धीरे धीरे गाड़ी को ड्राइव करके, बहुत दूर है अगर किसी मैदान से तो अलग बात है, वरना अगर आपकी गाड़ी ऑलरेडी ऐसी जगह पे है जहाँ आस पास कोई बिल्डिंग नहीं है, तो इमीडिएटली वहां रोक कर गाड़ी में ही रहे। ज्यादा गाड़ी चलाने से कोई फायदा नहीं है, अनलेस एंड अंटिल आपको दिख साफ रास्ता दिख ना रहा हो, क्योंकि चलाना भी मुश्किल हो जाता है क्योंकि गाड़ी भी हिलती है, क्योंकि कई बार सड़कें जो होती हैं उसमें भी दरारें आ जाती हैं, कई बार अगर ब्रिज के नीचे से निकलना शुरू हो ब्रिज ही कोलैप्स कर जाए तो बड़ी मुश्किल हो जाती है। तो बड़ी सूझ समझ से आपको सिचुएशन। टर्न ऑफ द लाइट्स, कि लाइट्स को टर्न ऑफ कर दीजिए, क्योंकि अगर लाइट्स ऑन है तो यानी कि इलेक्ट्रिसिटी की सप्लाई वायर्स के थ्रू हो रही है, तो आग लगने के चांसेस ज्यादा हो जाते हैं।